न्यूज़ रिपोर्टर हूँ। आज मैंने चिड़िया के बच्चे को रेस्क्यू करा है और ये है वो पेड़ जहाँ से गिरा था और ये वो चिड़िया का बच्चा है। चूतर दिखा ये अभी जिंदा है लेकिन सो रहा है। हम लोगों ने बचाया था। ये यहाँ टॉप से गिरा था, वहाँ टॉप से गिरा था और इन दोनों को लगाया आद्या। ये अभी हिला रहे और ये दिव्यांश को पैर हिला। हाँ ये अभी जिंदा है और इसकी माँ को हम लोग अभी ढूंढ रहे थे, नहीं है। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। चलते हैं अब नए